सो गाइस अब एक बार ना इसका पिकअप देख लेते हैं कि इस गाड़ी में पिकअप कितना तगड़ा है। लेट्स गो। दूसरा, तीसरा, एंड यहां पे ये 100 छू गई। इस गाड़ी में ना इतनी ताकत है ना, अच्छे से अच्छी गाड़ी को हरा दे ये एक टाइम पे। अपने पे अगर आ गई ना ये गाड़ी तो अच्छी से अच्छी गाड़ी को हरा दे।